जय मसीह की मेरे मसीह भाई बहनों। कैसे हैं मेरे मसीह भाई बहनों? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे हैं। परमेश्वर की दया और करुणा आप सबके ऊपर बनी रहे यीशु के नाम में, आमीन। हमारे चैनल में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। मैं आपकी बहन संगीता परमेश्वर के वचन को लेकर आप सबके बीच में उपस्थित हूँ। हालेलुया। तो मैं आज उन भाई और बहनों के विषय में बात करना चाहती हूँ जो रात के अंधेरे में डरते हैं। रात में जब सोते हैं तो उनको उल्टे सीधे सपने आते हैं और वो डर जाते हैं, और डरते डरते उनको जो है बहुत ज़्यादा उनकी बॉडी कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत ऐसी बहनें हैं, बहुत ऐसे भाई हैं जो रात के सोते समय गलत सलत सपने देखते हैं और उसी सपनों को देख के वो डर जाते हैं और पूरा दिन वो सोचते हैं कि भाई ये कैसा सपना था। उनके मन में जो दिमाग में वो सपना चला करता है और वो बहुत ही ज्यादा परेशान रहते हैं। हालेलुया। तो जिन लोगों को रात के अंधेरे से डर लगता है और शैतान से जो लोग डरते हैं और रात के अंधेरे से डरते हैं, उनके लिए ये वीडियो है। आज मैं उन भाई बहनों के लिए मैं एक ऐसे वचन को, परमेश्वर के एक ऐसे वचन को लेके आई हूँ, एक परमेश्वर का जो बहुत ही ज्यादा सामर्थी वचन है। जिन लोगों को रात के अंधेरे से डर लगता है, जो रात को सोते समय चौंक जाते हैं, डर जाते हैं और सपने गलत सलत देखते हैं, उन लोगों के लिए आज मैं एक ऐसा परमेश्वर का सामर्थी वचन लेके आई हूँ जो उनके जीवन में बड़ा मिराकल करेगा यीशु के नाम में। और जो सपने वो देखते हैं, जो डर जाते हैं, सपने देखते देखते चौंक जाते हैं, वो हमेशा के लिए ये परेशानी दूर हो जाएगी मेरे मसीह भाई बहनों। हालेलुया। तो बहुत सारे लोग हैं जो शैतान की चंगुल में जकड़े हुए हैं, आए दिन वो बीमार ही रहते हैं, आए दिन दवाई पानी इतना करते हैं, तागा तवीज बाबा वो बहुत सारी जगह जाते हैं, लेकिन उनका कोई कुछ भी हल नहीं होता है। ऐसे लोगों के लिए परमेश्वर का मैं एक ही वचन, परमेश्वर का एक वचन जो बाइबल से मैं लेके आई हूँ आप सबके बीच में। और ये वचन कोई आम वचन नहीं है मेरे मसीह भाई बहनों। अगर आप रात के 12 बजे कब्रिस्तान के बीच में खड़े होकर इस वचन को अपनी प्रार्थना में घोषणा कर दिए ना, तो सच बता रही हूँ, कब्रिस्तान का शैतान भी उठकर भाग जाएगा, जल जाएगा। हालेलुया। चैलेंज के साथ मैं कहती हूँ कि ये वचन बहुत ही सामर्थी वचन है परमेश्वर का। हालेलुया। तो तुम्हारे घर में परेशानी दिक्कत डालने वाली शैतान की औकाती क्या है? हालेलुया। तो जिन लोगों को लगता है कि भाई हमारे घर में किसी ने करा दिया है, किसी ने जादू टोना किया है, किसी ने जो है जो खिलाया पिलाया है, या सोते समय एक बैग डर जाते हैं। और जिन लोगों को रात में नींद नहीं आती है, बहुत सारे ऐसे भाई बहन हैं जिनको रात में नींद नहीं आती है, क्योंकि उनको शैतान जो उनकी नींद को एकदम उड़ा देता है, उनको नींद नहीं आती है। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जिनको मतलब जो है डर सा समय रहता है कि भाई जब वो सोते हैं लाइट ऑफ करते हैं तो उनको जो है परछाई साया दिखाता है, ऐसा लगता है किसी ने दरवाजे पे खट खट किया, ऐसा लगता है किसी ने ऐसे गए। मतलब बहुत सारे लोगों के अंदर ऐसी प्रॉब्लम होती होंगी। मैं नहीं कहती हूँ कि बहुत सारे हर लोगों के साथ होता है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिनके साथ ऐसा होता है। जिन लोगों के साथ ऐसा होता है वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं उनके लिए खास प्रेयर करूंगी। हालेलुया। तो जो मैं बता रही हूँ कि बहुत सारे लोगों को लगता होगा कि भाई रूम जब बंद करके जब सोने जाते हैं अपने बिस्तर पे और लाइट को ऑफ करते हैं तो उनको क्या लगता है कि कहीं से आवाज आ रही है दरवाजे की बंद करने की, ऑफ करने की, ऑन करने की, या फिर कहीं से किसी चीज की परछाई दिख रही है, तो वो रात के अंधेरे में डर जाते हैं। फिर वो पूरी रात सो ही नहीं पाते, उनको नींद ही नहीं आती है। और बहुत सारे लोग सो तो जाते हैं, लेकिन जैसे ही सोते हैं तो उनको अजीब अजीब सपने आने लगते हैं और फिर उस सपने को देखकर डर जाते हैं। अचानक से वो चौंक के उठ जाते हैं जब देखते हैं कि जब उनकी आंखें खुलती हैं तो उनको कुछ नहीं दिखता। हालेलुया। तो ऐसे लोगों के लिए ही मैं आज परमेश्वर का एक सामर्थी वचन लेके आई हूँ, जो आप अपनी प्रार्थना में, नाइट प्रेयर में, देखिए ये वचन जो है आप नाइट के समय ही बोलिएगा, क्योंकि जब आप रात में प्रार्थना करेंगे, घुटना टेकेंगे, और जब आप परमेश्वर के आगे उपस्थित होंगे घुटने टेक के, तभी आपको इस वचन का अपनी प्रार्थना में घोषणा करना है। हालेलुया। तो आप चाहे 10 बजे सोते हो, चाहे 9 बजे, चाहे 8 बजे, चाहे रात के 12 बजे,
जब भी आप सोने से 2 या 10 मिनट पहले हाथ पैर को अच्छे से धोएं और उसके बाद परमेश्वर के आगे घुटने टेकें और परमेश्वर से प्रेयर करें। और जो वचन मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बता रही हूँ, उन्हीं वचनों को लेकर अपनी प्रेयर में घोषणा करें। फिर मेरे मसीह भाई बहनों, देखिएगा कि आपके जीवन में कितना बड़ा चमत्कार हुआ, कितना बदलाव हुआ। जो आप रात के अंधेरे में डर जाते थे, वो डर आपके अंदर से बिल्कुल निकल जाएगा। क्यों निकल जाएगा? क्योंकि शैतान भाग जाएगा आपके घर से। स्वर्गदूतों का बाड़ा रहेगा, स्वर्गदूत उपस्थित रहेंगे आपके चारों ओर। अग्नि में घोड़ों रथों से परमेश्वर के दूत उपस्थित रहेंगे। चारों ओर आग रहेगी आपके बेड के नीचे, बेड के चारों ओर यहोवा के दूत रहेंगे। तो आपको एक सुख की नींद आएगी, शांति की नींद आएगी। वचन में लिखा है कि मैं शांति से सो जाऊंगा, फिर जाग उठूंगा, क्योंकि यहोवा मुझे संभालता है। मैं उन 10,000 मनुष्यों से नहीं डरता जो मेरे चारों ओर पात बांधे खड़े हैं। हालेलुया। तो आपको जो है प्रेयर करके सोना है। प्रेयर में परमेश्वर के इन्हीं वचनों को घोषणा करना है। चलिए मैं उस वचन को बताती हूँ मैं आप लोगों को। आप लोग जो है एक नोटबुक लीजिए जब भी आप मेरी वीडियो को देखिए। और मैं आप लोगों को खास करके ये बता दे रही हूँ, सूचना दे रही हूँ कि ये वचन जो है आप रात में ही बोलना। जब आप रात की प्रेयर करना, नाइट प्रेयर करना, तब भी इस वचन का घोषणा करना अपने जीवन में। हालेलुया। चाहे तो आप दिन में भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन अगर रात में करेंगे तो आप हर भय से निर्भय रहेंगे। हालेलुया। तो अगर जो है आप नोटबुक ले लीजिए, जो है उस पे इस वचन को जो है उतार लीजिए, जिससे कि आप याद करके अपनी प्रार्थना में घोषणा कर सकें। हालेलुया। तो चलिए मैं वचन बताती हूँ। वचन है भजन संहिता 91 के 1 आयत में लिखा है, जो परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहे, वो सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा। मैं यहोवा के विषय कहूंगा, वो मेरा स्थान और मेरा गढ़ है, वो मेरा परमेश्वर है, जिस पर मैं भरोसा करूंगा। आमीन। वो तो मुझे बहेलियों के जाल से और महामारी से बचाएगा। वो मुझे अपने पंखों की आड़ में ले लेगा और मैं इसके पैरों के नीचे शरण पाऊंगा। आमीन। डरूंगा न मैं इस तीर से जो दिन को उड़ता है, न मैं इस मरी से जो अंधेरे में फैलती है, न मैं इस महारोग से जो दिन दोपहरी में उजाड़ता है। मेरे निकट 1000 मेरी दाहिनी ओर 10,000 गिरेंगे, परंतु वो मेरे पास न आएगा, क्योंकि मैं अपनी आंखों से दृष्टि करूंगा और दुष्टों के अंत को देखूंगा। आमीन। तो मेरे मसीह भाई बहनों, आप लोगों को इन्हीं वचनों का घोषणा करना है अपने प्रेयर में। हालेलुया। ये परमेश्वर का बहुत ही ज्यादा सामर्थी और शक्तिशाली वचन है। जब आप सोते समय अपने प्रेयर में इन वचनों का, भजन संहिता 91 का वचन पूरा आप लोग जो है घोषणा करेंगे अपने जीवन में, अपनी प्रेयर लाइफ में, तो देख लीजिएगा, आप खुद कमेंट करेंगे कि संगीता बहन सच में आपने जो वचन बताया था उसको मैंने अपनी प्रेयर में घोषणा किया और हमारे साथ बहुत बड़ा मिरेकल हुआ। जो पहले मैं सपना देखता था, जो मैं रात के अंधेरे से डर जाता था, वो अब मेरी लाइफ से दूर हो गया है। अब मुझे एक शांति की नींद आती है। हालेलुया। तो प्रभु के वचन में लिखा है कि ना तू रात के भय से डरेगा, ना उस तीर से जो दिन को उड़ता है, ना उस मरी से जो अंधेरे में फैलती है, ना उस महारोग से जो दिन दोपहरी में उजाड़ता है। तेरे निकट 1000 तेरी दाहिनी ओर 10,000 गिरेंगे, परंतु वो तेरे पास ना आएगा, क्योंकि तू अपनी आंखों से दृष्टि करेगा और दुष्टों के अंत को देखेगा। आमीन। प्रभु का इस वचन के द्वारा वादा है कि तुझे न रात के भय से डरना पड़ेगा, न उस तीर से, न उस मरी से, न उस अंधेर से, क्योंकि परमेश्वर तुम्हारी रक्षा खुद करेगा। हालेलुया। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। आप लोग जब भी प्रेयर करें, नाइट प्रेयर, तो भजन संहिता 91 का वचन जरूर से जरूर अपनी प्रेयर लाइफ में घोषणा करें। हालेलुया। तो परमेश्वर आप सबको आशीष दे और परमेश्वर की अनुग्रह और महिमा आप सबके ऊपर बनी रहे। परमेश्वर के छत्र छाया में आप लोग बने रहें। और चलिए मैं आप लोगों के लिए छोटी सी दुआ करती हूँ और सभी लोग आंखों को बंद करें और हम प्रेयर में जाते हैं। हालेलुया। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए, समय के लिए। परमेश्वर हम आपका धन्यवाद करते हैं। मेरे प्रभु, मैं आपकी बेटी संगीता आपके चरणों में नर्मदीन होकर उपस्थित हूँ। प्रभु, मुझसे जाने अनजाने में जो भी कोई भूल पाप गलती हुई है, प्रभु हमें क्षमा करें
प्रभु हमें अपने पवित्र लहू में धो डाले, क्योंकि प्रभु तेरा पवित्र लहू धर्मी है। धर्मी जन की प्रार्थना को तो सुनता ही है। यस मेरे खुदा, प्रभु मैं खास करके प्रार्थना करती हूँ हर एक भाई बहन के लिए जो हमारी वीडियो को देख रहे हैं परमेश्वर, जो मेरी वीडियो के द्वारा परमेश्वर तेरे कलाम को सुन रहे हैं परमेश्वर। आज वो पहले जैसे ना रहे परमेश्वर, आज उनके जीवन में बदलाव आए। जब ये वीडियो को देखें परमेश्वर, जब मेरी वीडियो के द्वारा परमेश्वर तेरे वचन को सुने, तब परमेश्वर उनके जीवन में बड़ा मिराकल हो और बड़े बदलाव को वो देखने पाए यीशु के नाम में। यस आमीन मेरे खुदा, हालेलुया। यस मेरे खुदा, वो अपने जीवन में पहले जैसे ना रहे, उनकी परिस्थितियां चेंज हो जाएं। जैसे ही मेरे प्रभु, जैसे वो आज मेरी वीडियो के द्वारा तेरे कलाम को सुने, वो आशीषित हो जाए, आशीषित हो जाए, आशीषित हो जाए यीशु मसीह के नाम में। यस मेरे खुदा, आमीन मेरे खुदा, मेरे प्रभु आज हमें हर एक भाई बहन को जो गरीबी से परेशान है, जो कर्जे से परेशान है, जो बीमारी से परेशान है, जो अंधेरे के डर से, साए से परेशान है, जो स्वप्न रात में सोते समय स्वप्न देखते हैं, प्रभु तेरे कलाम में लिखा है कि तू जो धरती पर बांधेगा उस स्वर्ग में बंधेगा। प्रभु मैं उन अंधकार की शक्तियों को जो मेरे मसीह भाई बहनों को परेशानी में डालते हैं, जो कर्जे में डालते हैं, जो बीमारी में डालते हैं, जो टेंशन डिप्रेशन में डालते हैं, जो रात के अंधेरे में आकर डराते हैं, धमकाते हैं, जो स्वप्न में आके गलत सलत सपने दिखाने वाली हर एक गंदी दुष्ट आत्मा को मैं यीशु तेरे सामर्थ्य नाम में बांधती हूँ, खंडित करती, श्रापित करती हूँ, नष्ट करती हूँ। चल भाग गंदी आत्मा यीशु मसीह के नाम में, चल भाग गंदी आत्मा यीशु मसीह के नाम में। होली गोस्ट फायर, होली गोस्ट फायर, होली गोस्ट फायर, होली गोस्ट फायर, होली गोस्ट फायर यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। यस मेरे को तो प्रभु मैं हर एक अंधकार की दुष्ट शक्ति को जो मेरे मसीह भाई बहनों को परेशानी में डालती, जो मेरे हर एक भाई बहनों को कर्जे में डालती, बीमारी में डालती, हर एक कर्जे वाली गंदी दुष्ट आत्मा को यीशु तेरे नाम में बांधती हूँ। हर एक बीमारी करा डालने वाली हर एक गंदी दुष्ट आत्मा को यीशु तेरे सामर्थ्य नाम में बांधती हूँ, खंडित करती हूँ, श्रापित करती हूँ, नष्ट करती हूँ, अथाह कुंड में डालती हूँ। यहोवा के दूतों के द्वारा ये गंदी दुष्ट आत्माएं अथाह कुंड में डाली जाए यीशु के नाम में। यस मेरे खुदा, मेरे प्रभु आज मेरे मसीह भाई बहन जितने मेरी वीडियो में तेरे परमेश्वर तेरे वचन को सुन रहे हैं परमेश्वर, और इस पीरियड को सुन रहे हैं परमेश्वर, उनके जीवन से हर एक अंधकार की शक्तियां दूर हो जाए यीशु के नाम में। हर एक अंधकार की शक्ति नष्ट हो जाए, यहोवा की आग उतरे, यहोवा की आग उतरे, और हर एक गंदी दुष्ट आत्मा जो मेरे भाई बहनों को गरीबी में डालने का काम करती, जो कर्जे में डालने का काम करती, जो बीमारी में डालने का काम करती, जो टेंशन डिप्रेशन में डालने का काम करती, ऐसी गंदी दुष्ट आत्माएं इसी घड़ी नष्ट हो जाएं, जल जाएं। मैं हर एक गंदी दुष्ट आत्मा को यीशु तेरे सामर्थ्य नाम में बांधती हूँ, खंडित करती हूँ, श्रापित करती हूँ, नष्ट करती हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। मेरे प्रभु तेरे कलाम में लिखा तू जो धरती पर खोलेगा उस स्वर्ग में खुलेगा। प्रभु मैं धरती पर हर एक भाई बहन के लिए आशीष के दरवाजे को, मिराकल के दरवाजे को, धन के दरवाजे को मैं खोलती हूँ यीशु के नाम में। इसी घड़ी हर एक अनुग्रह, हर एक आशीष परमेश्वर की हर एक भाई बहनों के ऊपर जाए यीशु के नाम में। प्रभु जितने लोग परमेश्वर मेरी वीडियो के द्वारा परमेश्वर तेरी प्रार्थना को, तेरे वचन को सुन रहे हैं परमेश्वर, आज वे पहले जैसे ना रहे, उनके जीवन में बड़े बड़े मिराकल होने पाए यीशु के नाम में। हाँ मेरे प्रभु, हालेलुया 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 हालेलुया। मेरा परमेश्वर उनके जीवन में बड़े बड़े मिराकल करे, मेरा परमेश्वर उनकी बंद आशीषों को खोल दे यीशु के नाम में। इसी घड़ी में हर एक भाई बहन की आशीषों को खुलते हुए देख रही हूँ। परमेश्वर के स्वर्गदूत उनके पास उतरे, उनके घर में उतरे, उनके बिजनेस में उतरे, उनके बैंक बैलेंस में उतरे, उनके हर एक कामों में यहोवा के दूत उतरे। धन वाले, चंगाई वाले, मिराकल वाले हर एक दूत को मैं यीशु तेरे नाम में आदेश करती हूँ। हे परमेश्वर तेरे दूतों को मैं आदेश करती हूँ, जाओ इंजा इसी घड़ी जितने लोग गरीबी में हैं, कर्जे में, बीमारी में हैं, उनके ऊपर अनुग्रह करो। इसी घड़ी में आदेश करती हूँ यीशु के नाम में, जाओ और इसी घड़ी हर एक भाई बहनों के बंद आशीष से खोल दो यीशु के नाम में। इसी घड़ी हर एक भाई बहन हर परेशानी से आजाद हो जाए, आजाद हो जाए यीशु के नाम में। यहोवा तेरे जीवित और पवित्र नाम से मैं ये घोषणा करती हूँ कि आज जितने लोग इस वीडियो के द्वारा परमेश्वर तेरे कलाम को सुने हैं प्रभु, उनकी बंद आशीष से इसी घड़ी खुल चुकी है यीशु के नाम में। वो 30 गुना, 60 गुना, 100 गुना आशीषित हो चुके हैं यीशु के नाम में।
आमीन मेरे खुदा। मेरा परमेश्वर उनके जीवन में बड़े बड़े मिराकल करे यीशु के नाम में। प्रभु मैं हर एक भाई बहन को परमेश्वर आपके चरणों में सौंप रही हूँ। प्रभु मैं हर एक भाई बहन को परमेश्वर तेरे पवित्र लहू में कवर करती हूँ, तेरे लहू में छुपाती हूँ और आशीषित करती हूँ, ब्लेस करती हूँ। आज मेरे प्रभु जितने भाई बहन परमेश्वर उनकी शैतान ने उनकी आशीषों को बांध रखा, इसी घड़ी उनकी आशीष खुल जाए यीशु के सामर्थी नाम में। और मेरे प्रभु अपने जीवन में बड़े बड़े मिराकल को, अपने जीवन में बड़ी बड़ी चंगाई को देखने पाए यीशु के नाम में। यस मेरे खुदा, मेरे प्रभु तू अपने वचन के द्वारा चंगा करने वाला परमेश्वर और जिस गड्ढे में पड़े उसमें से निकालने वाला परमेश्वर है। प्रभु इसी घड़ी तेरा वचन उन भाई बहनों के जीवन में कार्य करे जो बीमारी में है परमेश्वर, इसी घड़ी वे चंगे हो जाए यीशु के नाम में। इसी घड़ी यीशु मसीह तेरे सामर्थी नाम से मैं घोषणा करती हूँ कि यीशु के कोड़े खाने से, लहू बहाने से हर एक बीमार भाई बहन चंगे हो चुके हैं, चंगे हो चुके हैं, चंगे हो चुके हैं यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। आमीन मेरे खुदा। मेरे प्रभु तेरे कलाम में लिखा है, तूने कहा है कि मुझसे मांग, में जाति जाति की धन संपत्ति और देश देश के दूर दूर देशों के निधि बनने के लिए मैं तुझे दे दूंगा। प्रभु मैं इस वचन के द्वारा ये घोषणा करती हूँ जितने लोग कर्जे में है, गरीबी में परमेश्वर, प्रभु तेरा वचन उनके जीवन में पूरा हो यीशु के नाम में। प्रभु जो वादा आपने किया है प्रभु इसी घड़ी वे आशीषित हो जाए और उनकी चारों ओर से बंद आशीष से खुल जाए, चारों ओर से धन की आशीष से खुल जाए यीशु के नाम में। और मेरे प्रभु वे पहले जैसे ना रहे, उनका जीवन बदल जाए और वे 30 गुना नहीं 60 गुना 100 गुना धन की आशीष को देखने पाए यीशु के नाम में। यस मेरे खुदा, हालेलुया हालेलुया। मैं हर एक भाई बहन के लिए दुआ करती हूँ कि हर एक भाई बहन इसी घड़ी ब्लेस हो जाए, ब्लेस हो जाए, ब्लेस हो जाए यीशु के नाम में। प्रभु मैं हर एक भाई बहन को परमेश्वर आपके हाथ में सौंप रही हूँ। हाँ मेरे प्रभु, हाँ मेरे पिता परमेश्वर, और मुझे भी ज्ञान समझ बुद्धि दें और परमेश्वर संभाल के रखें, सुरक्षित रखें, ताकि मैं परमेश्वर तेरे कलाम को लोगों तक पहुंचा सकें और तेरे बड़े नाम की महिमा कर सकें। परमेश्वर तेरा धन्यवाद हो कि हम सब आपके चरणों में उपस्थित हैं और आपने हमें मौका दिया परमेश्वर कि हम आपके चरणों में आ सके। हम सबको परमेश्वर संभालने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। हाँ मेरे प्रभु धन्यवाद करते हैं हर एक भाई बहन को संभालने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए, उनकी आशीष को खोलने के लिए परमेश्वर हम आपका धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं। आपकी महिमा हो, तारीफ हो परमेश्वर, तारीफ हो परमेश्वर, आपकी तारीफ हो। हाँ मेरे प्रभु विश्वास के साथ ये नाइट प्रेयर करती हूँ और यकीन करती हूँ कि जो लोग परमेश्वर इस वीडियो के द्वारा परमेश्वर तेरे वचन को सुने और प्रार्थना करें और तेरे वचन को लेके अपनी रियल लाइफ में घोषणा करें प्रभु, वे आशीषित हो जाए यीशु के नाम में। ये सामीन मेरे खुदा, विश्वास के साथ मैं प्रार्थना करती हूँ, यकीन करती हूँ कि आपने हमारी प्रार्थना को सुनी। यीशु के नाम में मानते एक छोटी सी प्रार्थना, आमीन आमीन। तो मेरे मसीह भाई बहनों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जो है समझ गए होंगे और परमेश्वर आप सबको आशीष दें। परमेश्वर की अनुग्रह और कृपा दृष्टि आप सबके ऊपर बनी रहे। सबको जय मसीह की।